Good evening, children. Welcome again in my YouTube channel गुरुकुल लर्निंग अकेडमी। बच्चों, आज की हमारी कविता है कलरव करती सारी चिड़िया। कलरव करती सारी चिड़िया, लगती कितनी प्यारी चिड़िया। दाना चुगती नीड बनाती, श्रम से कभी न हारी चिड़िया। भूरी लाल हरी मचमैली, श्रृंग रंग की न्यारी चिड़िया। छोटे छोटे पर है लेकिन मीलों उड़े हमारी चिड़िया। थैंक यू।